और अब्दुल्ला जा रहे हैं एक लॉन्ग टूर पे। हमारा लॉन्ग टूर जो है जी वो 1-2 किलोमीटर का ही होते हैं, लॉन्ग ट्रैवलिंग या लॉन्ग ड्राइविंग जो होती है। और ये अपनी मम्मा के बगैर ज़्यादा देर रह भी नहीं सकता। ये देखें बड़ा हैप्पी है ये अब्दुल्ला। हेलो हेलो। ये मुझे लगता है बड़ा हो गया बहुत शरारती बनेगा। अभी आपको देख रहा है, मुझे देख रहा है, नोट कर रहा है कि क्या हो रहा है। चले अब